तोता ने नारियल के पेड़ पर एक बड़ा घोंसला बनाया था। फिर कुछ दिनों बाद उसी में कुछ अंडे दिए। फिर उन अंडों से छोटे बच्चे बाहर आए। अब तोता अपने बच्चों को खूब दाना खिलाता था और खूब नारियल पानी पिलाता है और अपने बच्चों के साथ बहुत खुश रहता था। लेकिन एक दिन एक बड़ा सफेद सांप पेड़ पर चढ़ रहा था। तोता को अपने बच्चों की चिंता होने लगी। तोता जोर जोर से चिल्लाने लगा और बहुत सारे पक्षी सांप को भगाने में तोता की मदद करने लगे। पक्षियों की तेज आवाज एक बाज सुन लेता है और तुरंत आसमान से नीचे आता है और सांप पर अपने पंजों से हमला कर देता है। सांप डर कर भाग जाता है। फिर भी तोता रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।